इस गाड़ी के मीटर की रीडिंग चेक कीजिएगा। 2341 किलोमीटर गाड़ी कुल चली हुई है दोस्तों। और इसके इंजन की आवाज़ सुनिएगा आप कि इसके इंजन में कितनी ज़्यादा आवाज़ आ रही है। 2341 किलोमीटर पर इसके इंजन से आवाज़ आनी शुरू हो गई है। तो कंपनियां किस तरह का प्रोडक्ट बना रही है, किस तरह की गाड़ियाँ बना रही है जो इतनी जल्दी आवाज़ें आने लगी है। और इसके अंदर क्रैंक की आवाज़ है दोस्तों। पूरा इंजन इस गाड़ी का खोलना पड़ेगा और इसकी क्रैंक पिस्टन चेंज करना पड़ेगा, तब इस गाड़ी की आवाज़ ठीक होगी। वीडियो को शेयर करें। थैंक यू।